क्या मसला है? Oh, no, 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 no. वीडियो बनती पई हो बड़ा वो गल से सुन वो सट मार गई गल सुन बड़ा लाला प्रैंक किया ओ भाई पर दी पई हो अगर ते खुदा ने गड्डियां दी पई तले मार व냐 तू बात वो मेरा मसला ना, तेरा तो नहीं ना, तू क्यों मेरे ठेका चाहिए? वो तेरा मसला नहीं ये गड्डी दा मसला है खुदा ने तले आए मर मोया पियो में तो तन के यार मेरी जिंदगी है ना, मैं मरा जीवा, तू कौन होना है? जिंदगी तू बहुत तांगे लाला से मार दे दौर कोनी लालच का ठीक दौर कौन ही रही है यार, तू अपने काम ना काम रखो, एक यार कोई तरीका होता है यार। मरदे या बड़ा ओ गड्डी से पानी पे सारी एंट्री है गड्डी बाहर ही क्या खुदा दे बंदे मेरा हां वेंदा यूने तेरा प्रैंक की तेरा यार भाई यार क्या प्रैंक है हट क्या मसला है? भाई तेरा प्रैंक की कैमरा लगा ओरे चिपे मुंह वाला तू रहा भाई तेरा प्रैंक की ये प्रैंक होता है यार। ओ कैमरा लगा भी यार ओ क्या कैमरा लगा पिए बंद कराओ। ओए ओए लाला मजाक की यार मैं खिला बता रही कितना मैंने भाई गलती खिला गई यार तेरा मजाक की तसे ओ यार तू आ तू गल कर गड्डी दा ड्राइवर क्या दे मेरी मैं दिहाड़ी ड्राइवर के यार तू पेडी वाली बैटरी में तू ओ मैं दिहाड़ी वाला 60 रुपए दिहाड़ी मजाक की जैसे नाराज न थी वो कैमरा लगा भी अजीब काम करें दो यार। ओ लाला बचा है ओए लाला ओ भाई गल सुन मेरी गल हेलो जाके कपड़े पता क्या की देता है, मैं मेरे की तो मरीज हां। हौसला ओ भाई हेलो गल मेरी रहने में रहना है पर बड़ा तले डाल के दी बात तल्ले वाला मैं आगे तांगा तल्ले आवने तांगे जेडी बंदे ने संपुरा तो वो तांगे थन मैंने घर पे ठीक चुप कर अदा तेरी चुप कर लो ये दिमाग दी रात के फटण वाली ओ यार मैं जो हुन मैन कोई थी व냐 रख ले यार तू मैन घर पहुंचावे बंदा हुने मरदा यार हां यार तू मैन घर पहुंचावे भाई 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 यार वो पता ही अगर मैं मेरे की तो मरीज है मैन कोई थी व냐 था ओ मेरी की गल सुन मेरी वो असर ट्रेंड जो करेंदे ना एंट्री साडी है पिछु गड्डी आन इस हमारा का पर साइड दी मर जाए सर गुस्से तो क्या बड़ा बंदा किते वदो असा हुकूमत दे बने पता है कौन है असा समझा खरका वदागू असा बूंड चुप कर तू तू लाला साइड थी मैं साइड ते किते थी मन अच्छा या गड्डी ऐसे मुक मार बेतरा काट सकते हैं भाई तू थाई बेहतर कर रहे हैं बेतरा क्यों मैं टनल में ट्रैक पे आओ ये बदतमीजी यार क्या भाई मौली फिरा शहर तो ठीक है टोर खुदा ना खासा मन शर्म करो यार एक तरीका है यार असा रेलवे चुए कर अल्लाह ना करे थाने तो ये जहां मिल दे थानू मेरा फिरा तन गल समझा मैं खुदा ना खाता गड्डियां दी तन चा खड़या तो सारे एक टाइम है गड्डी दा मदरसे दे बालन कौन पड़ावे या एक बजे गड्डी दा टाइम है को टाइम तो सदे मजाक बनाई पयो नहीं नहीं तू असा दिन फिलावना है मेरा फिरा थोड़ा सा ये दिन फिलदा पे यार असा तुम्हारी सेफ्टी से वदे हैं ये तुसा तू अगर खुदा ना हस्ते गड्डियां तुसा मोए पयो हुआ तो मैं इधर चलदा पे गड्डी उठे आंदी है, एक तरीका है ये गड्डी इतने जल्दी उठे आंदी है वाह भाई वाह जड़ी बैटरी चा के बताएं कोई इंसानियत नहीं बताएं तन पता नहीं रेलवे ट्रैक ऐसा हुकूमत भेजा इस मैं गल मोबाइल लगा पिया मेरा काम है यार मेरे जरूरी काम है तुसा अपनी है जरूरी के लाई रहे हो कोई इंसानियत नहीं यार केडे बड़े हो तुसा दो यार पर हमार जरूरत है ये कि चल ओ यार दफा थी यार कसम इतने कुत्ते मौत माया पियो नहीं तू तो कुत्ते दी मौत मरतो बैठा तू है रेलवे स्टेशन यार मैं बैठा या गड्डी आस्ती तो यार कोई तुसा गड्डी बने वजो के बना तू पर मारना इसलिए यार चल टुर ओ यार तू आगो बदतमीजी कर आयो सरकारी यार सरकारी बने मैं अपने खाला मैं मेरे चल
हुणे मरदा है गुआना है ये तुसा क्यों डराया मैंने ये ओवरलोडिंग गड्डी वधी ते हारण मारा से ओवरलोड किथे गई पिछू तारे ये केशरी वाली गड्डी नहीं रिजीते न क्यों को नहीं पता लगता बंदा किंजे वदो ने किंजे तुसा तू क्यों गलत रोड तू बदे ये गलत रोड तुसा बे हुन गड्डी चाहिए ने हिक हारण मार तुसा मन डराड़ी दे ये एंट्री है गड्डी दी गड्डी पिछो जावणी है साइड थे माने हां तुसा कर साइड तो इतना नहीं पता लगता तेरा हां तेरा है किथे पना थी भाई हौसला हौसला रख हौसला के तुसा मन क्यों डराए असा हुकूमत सरकारी बंदे उमर सरकार किधर तुसा वर्दी पाई हो किधर तो टाई लाई ये वर्दी नहीं थे भी आई वर्दी है मारवन चल वन चल ओ भाई अभी रोड पे बैठा हुआ तू तड़िया ओ नहीं मैं दिमाग खराब की पे होते दिमाग खराब यार बहुत यार तू प्रैंक प्रैंक बना दे लाला प्रैंक बना दे यार प्रैंक दी मैं प्रैंक दी ओ भाई यार बंदा अपने खाले च बैठा होता कैमरा लगा होता है कैमरे दी बहन यार गाली ना काट प्रैंक बता भी है यार तेरा दिमाग खराब है तू है तू भाई आईना मैं तेन चाटना खलो हेलो प्रैंक बता भी लाला बता भी प्रैंक यार नहीं प्रैंक बनता पे तुसा यार तुसा नहीं कैमरा देख लगा भी ये फैर मार इतने बंदे दा तू आई फैर मार यार तू बंदा फैर बैठा मार होता तुसा आके पूछो